हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का रेनू गट्टानी मोदी केयर चैनल में स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं अष्ट तुलसी ड्रॉप की। अष्ट तुलसी ड्रॉप जो हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, वायरल और बैक्टीरियल संक्रमण से लड़ने में मदद करता है, सीजनल फ्लू और बुखार में उपयोगी है, प्राकृतिक एंटी एजिंग गुण पाए जाते हैं, रेस्पिरेटरी हेल्थ यानी श्वास लेने में परेशानी होती है उनके लिए बहुत ही सहायक प्रोडक्ट है। किसी भी प्रकार का आर्टिफिशियल कलर या प्रिजर्वेटिव का उपयोग नहीं किया गया है। इसमें 8 प्रकार की तुलसी है। राम तुलसी, श्याम तुलसी, कपूरी तुलसी, अरुणय तुलसी, नींबू तुलसी, विष्णु तुलसी, वन तुलसी और मुगल तुलसी। हमारे अष्ट तुलसी ड्रॉप की पैकेजिंग बहुत ही अच्छी है। इस तरह की पैकेजिंग में ये पाया जाता है। अभी भी आपको इसको यूज़ करना है तो कुनकुने पानी में 3 से 4 ड्रॉप डालकर आप सुबह और शाम दोनों टाइम लीजिए। अभी बच्चों के बहुत ज़्यादा वायरल और बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन फैल गए हैं, तो उसमें आप बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़े भी ले सकते हैं। दोनों के लिए फ़ायदेमंद है। हमारे अष्ट तुलसी में बहुत सारे एंटीबैक्टीरियल गुण हैं जो हमें संक्रमण होने से बचाए रखता है। ज़्यादा से ज़्यादा अष्ट तुलसी के बारे में अभी बताइए, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा मौसम चेंज होने के कारण लोगों को बीमारियां हो रही है। तो सुबह और शाम इसका सेवन करें और स्वस्थ रहें। थैंक यू एवरीवन। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू एवरीवन।